दोस्तों वो अक्सर कहा करती थी, मुझे तेरे इश्क की छतरी पसंद है। दोस्तों वो अक्सर कहा करती थी मुझे तेरे इश्क की छतरी पसंद है, मगर जब बारिश हुई वो किसी और की छतरी के नीचे बैठी। पता है जब मतलब मोहब्बत अगर कुछ कर भी देना तो ये नहीं लगता यार उसने कर दिया गलत है सही है, मतलब चल कर दिया ठीक है। तो उस पर लिखा कि लोग कहते हैं मेरी मोहब्बत बेवफा है, उसे वफा नहीं आती। मैं कहता हूं मेरी मोहब्बत खुदा है, वो मेरे अकेले की होके कैसे रह पाती। इश्क करना तो हम भी जानते हैं, मगर ये दिल है कि इश्क करना नहीं चाहता। अरे जानवर दूं मैं इश्क पे, पर किसी और को हमारी तरह इश्क पे मरना नहीं आता। अब मैं अपनी पोएट्री स्टार्ट करता हूं। उसमें क्या है कि हम शुरू शुरू में जब कॉलेज लाइफ में जाते हैं तो किसी लड़की से प्यार हो जाता है और मतलब 3-4 महीने ऐसे ना उसे देखने में चले जाते कुछ बंदों के होते ना, हाँ नहीं सिलेक्ट करने में नहीं, पसंद आ जाती है उस लड़की को, पता होता है उस सबको पता होता है कि भाई ये लड़का मुझे पसंद करता है पर बोल नहीं पा रहा है। तो उस पे है वो लड़का अब क्या कहता है, मेरी आवाज में क्या कहना चाहेगा वो सबको, तो उस पे सुनो। कि ये प्यार है या पागलपन मुझे नहीं पता, पर तुम्हें देखना अच्छा लगता है, बहुत सी बातें हैं जो तुमसे कहना चाहता हूं। तुम्हारा हाथ पकड़कर तुम्हें अपने सबसे करीब लाना चाहता हूं। तुम्हारी हर अच्छी बुरी कहानी का हिस्सा बनना चाहता हूं। सुख हो या दुख हर लम्हा तुम्हारे साथ में जीना चाहता हूं। और ये जमाना चाहे कितना ही खिलाफ हो, मैं तुम्हारे लिए इस जमाने से लड़ना चाहता हूं, ये प्यार है या पागलपन मुझे नहीं पता, पर तुम्हें देखना अच्छा लगता है, अगले उसमें है कि मैं कहना चाहता हूं कि तू सबसे ज्यादा अच्छी है, भले ही चश्मा लगा हो पर सबसे क्यूट दिखती है। थोड़ी सी अकड़ ज्यादा है पर तुम पे खूब जचती है, और हर वक्त ऐसा लगता है जैसे तुम मेरे लिए बनी हो। चाहे बातें कभी ना हुई हो पर आंखें तुम्हें हर वक्त तलाश करती है। और बेचैन सा रहता हूं अकेला में, मगर ये धड़कने सिर्फ तुम्हारे लिए धड़कती है। ये प्यार है या पागलपन मुझे नहीं पता, पर तुम्हें देखना अच्छा लगता है, मेरी हर ख्वाब और खाई से तुमसे शुरू और तुम पर ही खत्म होती है, ये जिंदगी ये दुनिया ये महफिल, मुझे सब बेगानी नजर आती है जब तेरे नूरानी चेहरे की तस्वीर मेरे सामने होती है, ये प्यार है या पागलपन मुझे नहीं पता, पर तुम्हें देखना अच्छा लगता है। तो पता जब इग्नोर मतलब वो कह नहीं पाता तो क्या करते हैं कि हम फ्रेंड को बोल देते हैं कि तू बात कर उससे, मैं बाद में बात करूंगा, होता है ना। तो उस पे लिखा है कि जब से तुम मेरे दोस्त की दोस्त बनी हो, मुझे अपने दोस्त से मोहब्बत और बढ़ गई है। अभी तो दिल दीवाना था, अब तो आवारगी और बढ़ गई है। और क्या क्या लिखूं तेरे बारे में, तेरी आंखें जैसे उजले हुए शराब का प्याला है, तेरे होठ शहद से भी मीठा रस वाला है, और तेरे हुस्न के आगे तो जम्मू द्वीप भी बोना है, और करोड़ों चांद की रोशनी हो चाहे, तेरे नूरानी चेहरे के आगे वो मानो कोई खिलौना है, ये प्यार है या पागलपन मुझे नहीं पता, पर तुम्हें देखना अच्छा लगता है, अब इग्नोर करते करते यार उसको रिलेशनशिप को बहुत टाइम हो जाता है, वो लड़की परेशान हो जाती है। तो इसके बाद उसमें लिखा है मैंने कि जब मैं तुम्हें किसी और से बातें करते हुए देखता हूँ, किसी और के साथ पिज्जा खाते हुए देखता हूँ, तो उस समय मैं थोड़ा बौखला जाता हूँ, मारने का मन करता है उसको, और तुझे तेरे सामने धमकाना चाहता हूँ, और तेरी आंखों में आंखें डाल के अपने प्यार का इजहार करना चाहता हूँ। और तू सिर्फ मेरी है, और मैं सिर्फ तेरा,
ये मैं तुझे नहीं सारे जमाने को कहना चाहता हूँ, ये प्यार है या पागलपन मुझे नहीं पता, पर तुम्हें देखना अच्छा लगता है, पर तुम्हें देखना अच्छा लगता है। मेरी कविता सुनो आपकी। बस अब अंत में इतना ही कहूंगा कि बड़ी बड़ी बातें तो यहाँ सब करते हैं, बड़ी बड़ी बातें तो यहाँ सब करते हैं, मगर इन बातों में गहराई नहीं है। और लिख सके कोई मोहब्बत को अपने शब्दों में, और कोई लिख सके मोहब्बत को अपने शब्दों में, खुदा ने आज तक ऐसी कोई कलम बनाई नहीं है, खुदा ने आज तक ऐसी कोई कलम बनाई नहीं है।